बच्चों, तो आज हम शुरू करने जा रहे हैं पाठ 14 ऋतुएं, दिन, मास, सीजन्स, डेज, मंथ्स, जो कि पुस्तक अनमोल कक्षा 3 का पाठ है। तो बच्चों, यहाँ पर सीजन दिए गए हैं, हिंदी में ऋतुएं दी गई हैं, उनका हिंदी में नाम है, पढ़ते हैं। स्प्रिंग वसंत ऋतु, समर ग्रीष्म ऋतु, मॉनसून वर्षा ऋतु, विंटर शीत ऋतु। ठीक है बच्चों, ये 4 सीजन्स होते हैं, यानी कि ऋतुएं होती हैं, जो कि अभी हमने पढ़ी। यहाँ पर आप चित्र भी देख सकते हो, शीत ऋतु का चित्र दिया गया है, यहाँ ग्रीष्म ऋतु का चित्र दिया गया है, यहाँ पर वर्षा ऋतु का चित्र दिया गया है और यहाँ पर वसंत ऋतु का। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं अब हम। दिन, डेज, सप्ताह, वीक। डे, दिन यहाँ पर लिखे हैं मंडे सोमवार, ट्यूसडे मंगलवार, वेडनेसडे बुधवार, थर्सडे गुरुवार, फ्राइडे शुक्रवार, सैटरडे शनिवार, संडे रविवार। आगे मास, मंथ्स, वर्ष या साल, ईयर, इसको पढ़ते हैं बच्चों। मंथ महीना, जनवरी माघ, फरवरी फाल्गुन, मार्च चैत्र, अप्रैल वैशाख, मई ज्येष्ठ, जून आषाढ़, जुलाई श्रवण, अगस्त भाद्रपद, सितंबर अश्विन, अक्टूबर कार्तिक, नवंबर अग्रहायण, दिसंबर पौष। आगे बढ़ते हैं बच्चों अब हम। अभ्यास एक्सरसाइज का रिक्त स्थान भरिए, फिल इन द ब्लैंक्स। पहला, गर्मी में सूरज बहुत डैश होता है, तो बच्चों उत्तर होगा गर्म। दूसरा, वर्षा ऋतु में डैश गिरती है, उत्तर होगा वर्षा। तीसरा, सर्दी में लोग डैश कपड़े पहनते हैं, उत्तर होगा ऊनी। चौथा, बसंत ऋतु को डैश ऋतु कहा जाता है, तो बच्चों उत्तर होगा स्प्रिंग। पांचवा, पतझड़ में पेड़ों से डैश झड़ते हैं, उत्तर होगा पत्ते। ख, सही उत्तर चुनिए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। करते हैं बच्चों। पहला, वर्षा ऋतु में हम क्या इस्तेमाल करते हैं? क स्वेटर, ख छाता, ग टोपी, घ रजाई, उत्तर होगा छाता। दूसरा, कौन सी ऋतु में ठंड बहुत होती है? क गर्मी, ख सर्दी, ग वर्षा, घ वसंत, उत्तर होगा सर्दी। आगे बढ़ते हैं बच्चों अब हम। तीसरा, पतझड़ ऋतु में क्या होता है? क फूल खिलते हैं, ख पत्ते झड़ते हैं, ग बारिश होती है, घ ठंडी हवा चलती है, उत्तर होगा पत्ते झड़ते हैं। आगे बढ़ते हैं बच्चों अब हम। ग, रिक्त स्थान भरिए, फिल इन द ब्लैंक्स। पहला सप्ताह में कुल डैश दिन होते हैं, उत्तर होगा 7। दूसरा, रविवार के बाद डैश दिन आता है, उत्तर होगा सोमवार। तीसरा, जनवरी के बाद डैश महीना आता, उत्तर होगा फरवरी। चौथा, सप्ताह का पहला दिन डैश होता है, उत्तर होगा सोमवार। पांचवा, साल का आखिरी महीना डैश होता है, उत्तर होगा दिसंबर। छठा, बुधवार और शुक्रवार के बीच डैश दिन आता है, उत्तर होगा गुरुवार। सातवां, शनिवार के बाद डैश आता है, रविवार। घ, सही उत्तर चुनिए, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। पहला, सप्ताह का कौन सा दिन छुट्टी का दिन माना जाता है? क सोमवार, ख रविवार, ग बुधवार, घ गुरुवार,
उत्तर होगा रविवार। दूसरा, निम्न में से कौन सा महीना गर्मी का है? क दिसंबर, ख मई, ग जनवरी, घ फरवरी। उत्तर होगा मई। तीसरा, साल में कुल कितने महीने होते हैं? क 10, ख 11, ग 12, घ 1। उत्तर होगा 12। तो बच्चों, मैं आशा करती हूँ कि आपको यह पाठ समझ में आया होगा। मैं आपसे मिलती हूँ अगली कक्षा में। बाय बाय।